अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक है, तबीयत से ठीक है, उम्मीद है खैरियत नालो। सो इतना घा पहले घा वही गए हल मरने पाए जवान आया हल मारन मैं आया में घा चावन मैं के चलो वीडियो इतनी स्टार्ट कर छोड़ूँ भैया, उम्मीद करने खैरियत नालो। सो घा लदेने वाला असा के वीडियो इतनी स्टार्ट की थी रियाज चाचा आया वे वड़ा भाई विला कहना रियाज चाचे को हल मार दे आया वे हल मारन कल्टी दे दे पास बगैर सपरिंगी है ट्रैक्टर दी कर दी जन दे कल्टी भी वजनी है सा कट दिए ट्रैक्टर का बाग जो घाल देने बाग घर तो जुलते हैं जी दोस्तों, पहुंच गए हैं जवान हल्ले हल मरे ना वे घा कच्चा पाए मामा शायद कोठी ते गया वे मामा को सजे थे मामा अंधा पाए मामा आ गए मामा कोठी ते गया था सजे से मामा आ गए जो हल जवानी हल न बेड़ अंदर ऐसे जो घा देने घा लाते हैं गला मुलाकात करेंगे मामा आ गए। अस्सलाम वालेकुम मामा। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? खैर तकड़े तबीयत से ठीक है? खैर बस क्या बात है, देसी हाल वाल ट्रैक्टर की टाइटिंग अम्मा ने सुकून है आबाद रहे अल्लाह की लड्डू घा हां घा लड्डू अच्छा वल बोर खिलावने सही है कमांड पानी लावने केरे कमांग लावने ही को इधर लम्मे को अच्छा हां ना उड़े बदी कना सही है लावने चलो वल घा लडने घा लड्डू ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र है दुआ है तेरी खैर हुई जी दोस्तों घा लड्डू थोड़ा बच्चा पाए ते हल वाला जवानी हल मारी खड़े दू चार बचे खड़े असें घा लड गई ते आखिरी थबाए ये पास जवान हल भिड़दा वे हल मारी खड़े जी दोस्तों असें ला मार की थी ते हल मरीज गए मामा हूँ मेरा भाई कोठी ते बोर चलेने पानी लेने उस्ताद ही हल मार की ते नोई जुलदा पाया सही निकल दे पाए हैं
जी दोस्तों गाड़ी उड़े हाल मार रही हूँ तो जदा टैक्स मारिया से इधर मारना हाल बड़ी मुश्किल ना लगते पान क्योंकि जे कोची हन सही नहीं पाए लगते शायद कोई रूटर मारना पड़सी था रूटर लग सी दे पास जी दोस्तों दे पास गाड़ी आ गई है प्लेट मारण यही था जरे ओच झेक के नहीं टैक्स मारिया थे तो ओच झेक बच्चे होते वो पूरे में बाद देख आराम रहे सुन ला इधर प्लेट झेक को चेंजर है पूरे सी बाद वाला लहसुन लेदर ब्लेड लेवल ब्लेड वो वाला मरेसुन ये पास ये जो झेक के ट्रैक्टर दिया हो गए सारे उस झेक पूरे काटे वाला लेवल ब्लेड लहसुन लेवल ब्लेड ला के वो मारने वो मार के अल्लाह दे वारो पैर वो दीवार ही चढ़ा है ना सरमी दे कमान दे रहे सुन टैक्स मारिया से असा कोजरी मारा ज़मीन सोक वने तकरीबन हफ्ता रेट थी गए ज़मीन सुकी पिए इतना हल ने फेरे मारियन से क्योंकि ओच झेक कंजी ता टैक्स दा उरा मुके ने तो हूँ ज़्यादा चंगा भला झेक थी दे पास चंगा भला झेक के रूटर ही खातिर मारने किथे जिथे डेल लेनता ज़मीन जिथे पक्की है उथा डेल निकते पान भाई लेदर सही तरह ना लग सी फिलहाल तो झेक वच पूरे करना होते देखो संगत जवान झेक के नीति खड़े शायद टैक्स वाले झेक के फंस गया हूँ निकल गए झेक का मैंने ट्रैक्टर दिटा झिके थी मैंने पिछले रेत वाल रेत निकती पिए वो था सेलेक्ट मारन पर मैंने खाड़ वेने बाकी लेदर करने वाला दिमाग दूतड़ी शायद सवेरे लेदर ले सुन लेदर लाते लेदर करने वाली बाद हाल शाल मरेगा ते कमान की तैयारी करने थे सरमी दी भी बोले गप गया जल्ले वेना पे ट्रैक्टर हूँ वाला गप्या खड़े उठाई हूँ झेके जल्ले अंदे गप देंगे निकल आई संगत वीडियो दा एंड करने पाए वीडियो को लाइक करे सो शेयर करे सो कमेंट करे सो सब्सक्राइब करे सो इंशाल्लाह अगली वीडियो वाला मिल सो जज़ाकल्लाह।